इन 8 सालों में दर्शकों 127 लाख करोड़, फिर से गौर कीजिएगा, 127 लाख करोड़ रुपए आपसे मुझसे टैक्स में लिए गए, इसी जीएसटी टैक्स में के जरिए। और इसमें से 64%, 127 लाख करोड़ का 64%, 12 छंग 72, मोटा मोटा 80 लाख करोड़ रुपया, जो 50% नीचे वाली आबादी है, हमारे तबका जो है, जो गरीब लोग हैं, उनसे लिया गया है। अमीरों से तो 3% टैक्स लिया गया, 3%, 4 लाख करोड़ 127 लाख करोड़ में से। और अब कहा जा रहा है कि गरीबों के, आम आदमी के, सबके अच्छे दिन आ गए। गरीब, मिडिल क्लास, युवा, किसान को फायदा होगा। जीएसटी कम होने से नागरिकों के, आपके, मेरे सपने पूरे होंगे। पर अब इसमें एक बात मेरे गले नहीं उतर रही, या वो मेरे मोटी बुद्धि में समा नहीं पा रही। इतना कुछ हो जाएगा या हो सकता था तो 8 साल से ये टैक्स हम पर क्यों लगा रहे थे भाई? 2017 से शुरू हुए ना ये टैक्स, तो 8 साल से लगातार इन टैक्स की मार क्यों कर रहे थे सरकार? कर्ज में डूबता भारत और खोखला विकास। देश के भाइयों और बहनों, क्या आपको ये शब्द याद है कि भूल गए? अगर भूल गए हैं तो हम आपको सुना देते हैं। जब तक जियो मौज करो, चिंता किस बात की? कर्ज करो और घी पियो, कर्ज करो और घी पियो। कर्ज लो और घी पियो, किसने कहा था? मगर अब उसका असली चेहरा आपके सामने है। विश्व बैंक की ताज़ा रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत आज दुनिया का सबसे बड़ा कर्जदार देश बन गया है। 2023 से 2024 में भारत पर विश्व बैंक का लगभग 36 अरब डॉलर का कर्ज था, जो अब 3.3 अरब डॉलर और बढ़कर करीब 39.3 अरब डॉलर यानी विश्व बैंक का 3.28 लाख करोड़ रुपए हो चुका है। कर्ज अगर विकास में लगे तो ठीक है, लेकिन यहाँ हाल उल्टा है। पिछले 11 सालों में जिन सड़कों, पुलों और हवाई अड्डों पर हजारों करोड़ खर्च किए गए, वे उद्घाटन से पहले ही ढह जाते हैं। इस मॉनसून में जगह जगह से टूटी सड़कें और बहते राजमार्गों के वीडियो सामने आए। सरकार ने सैटेलाइट टेक्नोलॉजी से बनने की डींगे हाँकी, पर मामूली बारिश ने ही सारे दावे बहा दिए। असल में यह विकास नहीं, बल्कि भ्रष्टाचार और कमीशन खोरी का खेल है। जनता के टैक्स और कर्ज का पैसा जनता की सुविधा पर नहीं, बल्कि सत्ता के मित्रों की जेब भरने में लग रहा है। यही वजह है कि अब नितिन गडकरी को लोग तंज कसते हुए गड्ढा करी कहने लगे हैं। स्वघोषित राष्ट्रवादियों का राष्ट्र निर्माण इसी का नाम है। कर्ज का पहाड़, टूटी सड़कें और खोखले वादे, यही है नए भारत की सच्चाई।